Hello everyone, how are you? I hope you all are fit and fine and taking good care of yourself. In previous session, we learned part 2 of chapter number 17, Tejalin Ahmedabad. In that part, we learned the things which Tejal learned in Ahmedabad. Which things she learned? She learned how to travel in bus, how to stand in line, how much to pay for the ticket and where to get down from the bus. These things she learned. Along with it, she learned about a lift. What is a lift? Lift looks like a big cage with switch of light, fan and bell. These things she learned about lift. And when someone pressed the button of the lift went up quickly on the 12th floor and she reached there on the 12th floor. There she saw the Hershey's house. Hershey's house where her mommy worked as a maid. And she cleans the house. There were many rooms for various activities like for sitting they have living room, for eating they have dining room, for cooking they have kitchen, for sleeping they have bedroom and for bathing they have bathroom and one toilet also in Hershey's house. So now we will proceed with part 3 of this chapter. Another house mommy took me first to Hershey's house. His house was on the 12th floor. What a big house, so many rooms, one to sit in, one to eat in, one to sleeping and one to cooking. Their toilet was also in the house. It took mommy a lot of time to clean Hershey's house, but she could work easy. There was a tap in the kitchen and water flowed from it. और वो जब हर्षे घर पर जाती है देखती है वहाँ बहुत सारे रूम हैं, हर एक एक्टिविटीज के लिए अलग अलग रूम है, तो वो यानी और उसने देखा कि वहाँ पर उनके घर पर क्या था, टॉयलेट भी घर में ही अटैच टॉयलेट थी। इसके साथ साथ उसने देखा कि किचन में टैप भी था, किचन में एंड रसोई घर में उनके नल भी था और पानी उसे बह रहा था और घर इतना बड़ा था लेकिन उसके मामी इजीली काम कर लेते थे वहाँ। हर्ष ने पुट अ बकेट बिलो द टैप टू फिल वाटर फॉर हिज बाथ। और हर्ष ने एक बकेट यानी कि एक बाल्टी नल के नीचे रख दी उसके नहाने के लिए, पानी भरने के लिए। Then he sat down to watch TV. और उसके बाद वो टीवी देखने के लिए बैठ गया। So much water was wasted. और बहुत सारा पानी इसमें बिगड़ गया। I did not like it. I went and closed the tap. और मुझे ये अच्छा नहीं लगा। मैं गई और मैंने नल बंद कर दिया। Hershey's house has big glass windows. Mommy told me to look down from the window. और हर्ष के घर में बहुत बड़ी यानी कांच की खिड़की थी और मामी ने उससे मुझे नीचे देखने को कहा। I could see mama's street and the houses. और मैं यानी मामा की स्ट्रीट उनकी गली देख सकती थी और वहाँ के उनके घर देख सकती थी। But I could not make out which was his house. लेकिन इतनी हाइट से मुझे ये पता नहीं चला कि उनका घर कौन सा है। अगर आप हाइट से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा? नहीं, आप उनको सभी तरीके से देखेंगे। We can see everything like small toys. We could not able to see properly. From up there, everything below looked like small toys. और वहाँ से इतनी हाइट से सभी चीज़ें छोटे खिलौने जैसी दिख रही थी। I was quite afraid to look down from such height. और मुझे डर भी लगा इतनी हाइट से इतनी ऊंचाई से देखने में। A new trouble, अब एक नई परेशानी। Mama has said that he would take me around to see Ahmedabad. मामा ने मुझसे कहा था कि वो मुझे अहमदाबाद दिखाने ले जाएंगे। The children around here talk a lot about riverfront. और वहाँ के बच्चों ने, जो उस स्ट्रीट के बच्चे थे, उन्होंने कहा था, उन्होंने बताया था उसको रिवर फ्रंट के बारे में, बहुत कुछ बता रखा था। दे आर फीलिंग दैट बिग फिल्म स्टार लीडर्स एंड स्पोर्ट पर्सन ऑल्सो कम देर। उन्होंने बताया था कि वहाँ पर रिवर फ्रंट पर फिल्म स्टार्स मीन्स एक्टर्स एक्ट्रेसेस आते हैं और स्पोर्ट पर्सन मीन्स खिलाड़ी भी आते हैं और लीडर्स भी आते हैं। लीडर नेता पॉलिटिशियंस मे बी वेन आई गो देयर आई माइट सी देम देयर। और शायद मैं अगर वहाँ जाऊँगी तो मैं देख सकती हूँ उनको, इसलिए वो वहाँ जाना चाहती थी। डू यू नो विच आर द वर्ड्स इन प्लेसेस इन अहमदाबाद? सो वर्ड्स इन प्लेसेस ऑफ अहमदाबाद यानी देखने लायक चीजें अहमदाबाद कौन सी है? फर्स्ट इज कांकरिया लेक, सेकेंड वन सीधी सैयद, लेटिस
Third one, river front. Fourth one, Gandhi Ashram. Fifth one, Sarkhej Roja. And sixth one, Science City. Seventh, International Airport. International Airport, which is known as Sardar Vallabhbhai Patel Airport. And the Bal Vatika. And then and nine number Patan, a revolving restaurant, Gumti Hotel. Jo. And many more things are worth seeing in Ahmedabad, which are famous. मामा इज सो वरिड. इन दिनों मामा उसके बहुत ही चिंता में थे. आई कैन नॉट आस्क हिम टू टेक मी टू रिवर फ्रंट. और यानी मैंने उनसे कह नहीं सकती थी कि मुझे रिवर फ्रंट दिखाने ले चलो. लास्ट वीक सम पीपल हैड कम विद अ नोटिस दैट एवरीवन शुड मूव आउट ऑफ दिस प्लेस. और लास्ट वीक पिछले सप्ताह कुछ लोग आए थे एक नोटिस लेकर. नोटिस मीन्स खबर लेकर कि यहाँ से सभी लोगों को ये जगह से दूसरी जगह चले जाना है, यानी ये जगह खाली कर देनी है. This place belongs to government, so it should be vacated. और ये जगह किसकी है? ये जगह सरकारी है, गवर्नमेंट प्लेस यानी कि सरकारी जगह है, तो इसको वैकेटेड करनी है. वैकेटेड मीन्स क्या क्या होता है? वैकेटेड मीन्स होता है खाली करना. मामा इज सेइंग दैट दिस इज द थर्ड टाइम इन द लास्ट 10 years दैट ही गोट सच नोटिसेस. और मामा बता रहे थे, मामा कह रहे थे कि पिछले 10 सालों में ये तीसरी बार नोटिस उन्हें मिली है. पीपल हु लिव हियर have been given another place to make their houses. और जो लोग यहाँ रहते हैं उन्हें दूसरी जगह भी मिली है उन्हें उनके घर बनाने के लिए. But it is a little far, लेकिन ये थोड़ी दूरी पर है. मामा will have to spend more money and time to reach at their workplace. और मामा को ज़्यादा पैसे और समय खर्च करना पड़ेगा अगर वो यानी अपने काम पर जाते हैं उस जगह से, तो यानी कि उन्हें यानी उस जगह से काम पर जाने में ज़्यादा पैसा और समय खर्च होगा उनका. मामी विल हैव टू फाइंड सम अदर वर्क. और मामी को भी दूसरा काम ढूंढना पड़ेगा. हाउ विल आई बी एबल टू विजिट माई मदर. और मैं भी कैसे अपनी मदर को देख सकती हूँ, मैं मेरी मदर को देखने कैसे जा सकती हूँ इतनी दूरी से. येट मदर इज नॉट कम्प्लीटली वेल, क्योंकि मदर अभी तक पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है. एट द एंड ऑफ द लेसन द क्वेश्चन इज हियर, व्हेन तेजल फर्स्ट केम टू अहमदाबाद What were the things that she was afraid to do? जब पहली बार वो अहमदाबाद में आई थी कौन कौन से काम करने से डरती थी. So she was afraid to go to the crowded places and get into and get down from the bus or train. And she also afraid to look down from the such high-tech building and to ride the lift. So answer is, when Tejal first came to Ahmedabad, she was afraid to go to क्राउडेड प्लेसेस. जब अहमदाबाद में पहली बार तेजल आई थी तो उसे भीड़ भाड़ वाली जगह में जाने में डर लगता था. टू क्लाइंब इन टू और गेट डाउन फ्रॉम अ ट्रेन और अ बस, और बस में और ट्रेन में चढ़ने से और उतरने से उसे डर लगता था. सी वॉज ऑल्सो अफ्रेड टू लुक डाउन फ्रॉम द हाइट ऑफ अ मल्टी स्टोरी बिल्डिंग. और उसको ऊपर से मल्टी स्टोरी बिल्डिंग मीन्स बहुमंजिली इमारत से नीचे देखने में भी डर लगता था. एंड राइट द लिफ्ट, और उसको बहुमंजिला इमारत से नीचे देखने में और लिफ्ट में चढ़ने में डर लगता था. लिफ्ट के में सवार होने में डर लगता था. सो दिस थिंग्स वी लर्न व्हाट सी न्यू व्हाट तेजल लर्न इन अहमदाबाद. इन दिस चैप्टर वी लर्न अबाउट द फैसिलिटीज ऑफ वाटर, अबाउट द हाउसेज एंड अबाउट द प्लेसेस ऑफ अहमदाबाद. आई होप यू अंडरस्टूड दिस चैप्टर. I will send PDF of this chapter in our WhatsApp group and we will meet soon in our online session to solve your doubts and queries. Thank you and have a nice day.